एक फार्मूला 1 ड्रिफ्ट कार। आप सोच रहे होंगे कि फार्मूला 1 ड्रिफ्ट तो नहीं करती, ये वाली करती है। चेक दिस आउट। पहले आपको इसके ड्रिफ्ट डेमो दिखाते हैं। दिस इज वन ऑफ द फास्टेस्ट रिमोट कंट्रोल कार। इसमें डिफरेंट लाइट मोड्स और स्मोक का फीचर आता है। फ्रंट एंड बैक पे जो प्रोटेक्शन रबर्स लगे हुए हैं, अगर ये किसी चीज़ से टकराती है तो गाड़ी को किसी भी किस्म का कोई डैमेज नहीं होता। ये इसका जेस्चर कंट्रोल रिमोट है, जिससे आप इसको अपने इशारों पे चला सकते हैं। तो इस अमेजिंग फार्मूला 1 ड्रिफ्ट कार को हासिल करने के लिए आज ही हमारी वेबसाइट विजिट करें, गीगल स्टार्ट पी के।